तो आज हम कुछ अति महत्वपूर्ण सवालों की बात कर रहे हैं जो पुलिस भर्ती परीक्षा और रेलवे भर्ती परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। हम शुरू में कुछ आसान सवाल देखेंगे, लेकिन बाद में लेवल थोड़ा टफ हो जाएगा, क्योंकि कंपटीशन में एक आम लेवल तो बना रहता है, लेकिन कई बार थोड़ा ऊपर नीचे भी हो जाता है। तो ये बात हम इग्नोर नहीं कर सकते। अगर थोड़ा सा टफ सवाल आया तो बच्चे उससे घबराएं नहीं, इसलिए हम थोड़ा सा टफ भी लेवल देखेंगे और सेम लेवल भी देखेंगे जो कि हमने पिछले वर्षों में प्रश्न पत्र में देखे हैं प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे है। मान ज्ञात कीजिए। मान ज्ञात करना है इसमें हमें इन सब का जो हमें फ्रैक्शन दिए हुए हैं उनका। तो वैसे तो ये बहुत ही बेसिक सा अलजेब्रा का सवाल है, लेकिन इसके लिए एक शॉर्टकट भी आता है। हम शॉर्टकट से ही करने की कोशिश करेंगे पहले इसको। अगर कहीं शॉर्टकट नहीं लगता है तो हम आपको बताएंगे कैसे ये फिर लॉन्ग कट से हो सकता है। तो चलिए शॉर्टकट से शुरू करते हैं। कैसे करते हैं इस सवालों में शॉर्टकट लगाने के लिए? हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे जितने भी अंश दिए हैं उन सबको एक साथ रखने की कोशिश करते हैं, और इसके साथ जो पूर्णांक दिया हुआ, जैसे 1 से ही 3/4 दिया है तो एक यहाँ पूर्णांक है, यहाँ पे 2 पूर्णांक है, यहाँ पे 3 पूर्णांक है, यहाँ पे 4 पूर्णांक है, और जो अंश दिए हुए हैं ये 3/4 ये भिन्न है। ठीक है, ऐसे ही भिन्नों को अलग रख लेंगे हम। 1/5 यहाँ, 1/2 यहाँ और 1/4 यहाँ। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोसेस। एक यहाँ पे है तो 1 2 यहाँ पे ले लिया मैंने, 3 यहाँ से ले लिया, उसके बाद 4 यहाँ से ले लिया। ठीक है, अब हमारे पास क्या बचा? जो भिन्न बची उसको हम ब्रैकेट में एक साथ ले लेंगे। ये 3/4 यहाँ से बचा पहले वाले से, उसके बाद 1/5 बचा, उसके बाद 1/2 आया, और उसके बाद 1/4 आया। ये सिर्फ हम आपको इतनी लंबी चौड़ी प्रोसेस आपको समझाने के लिए बता रहे हैं, अदरवाइज ये मौखिक होने वाला सवाल है, मौखिक भी किया जा सकता है। एनीवे कोई बात नहीं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। 1 + 2 3 और 3 6 और 4 10 हो जाएगा ये पूर्णांक पूर्णांक। और उसके बाद ब्रैकेट स्टार्ट होता है, तो देखिए ब्रैकेट में क्या हो सकता है, 3/4 और 1/4 मिला के कितना होता है? 1। तो 1 हम यहाँ लिख देंगे और इन दोनों को यहाँ से ख़त्म कर देंगे, कैंसिल हो गए दोनों, अब वहाँ नहीं रहे। अब हमारे पास क्या बचा? 1/5 और 1/2। अगर इन दोनों को हम एलसीएम लेकर के सॉल्व करना चाहें तो कर सकते हैं। क्या आएगा? 2 + 5/10। एलसीएम इन दोनों का 10 आएगा। तो क्या आ जाएगा? यहाँ से क्या मिलेगा हमें? 5 और 2 7/10 मिलेगा। ठीक है, अब 7/10 हम यहाँ रख देते हैं, 7/10। तो अब हमारा सवाल किस रूप में पहुँच गया? इस रूप में पहुँच गया। 10 और 1 11, 10 और 1 11 एक साथ ले लिया हमने, और यहाँ क्या बचा? 7/10। 11 सही 7/10 ये हमारा आंसर आ गया। ये शॉर्ट ट्रिक थी और बेस्ट ट्रिक थी। अदरवाइज आप ट्रेडिशनल स्टाइल में इसको कर सकते हो। इन सबको आप वापस दूसरी फॉर्म में बदल सकते हो, जैसे 4 1 से ही 3/4, इसको हम कैसे बदलेंगे? 4 ही करना, 4 और 3 7/4 में बदलेंगे। ऐसे ही इसको बदलेंगे, 2 से ही 1/5 को 2 पंजे 10 और 11/5 में बदल लेंगे, और ऐसे ही इसको बदल के फिर रख करके एलसीएम लेकर के भी आप इसको कर सकते हो। लेकिन ये बेस्ट तरीका, अगर किसी को नहीं आता तो इस पर 5-7 सवाल प्रैक्टिस कर लेना, ये रट जाएगा आपको, और फिर आप बगैर पेन के ये कम पेन चला करके भी आंसर कर सकते हो। तो चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। इसी ढंग का इस ढंग के सवाल बहुत आते हैं पुलिस भर्ती परीक्षा और रेलवे भर्ती परीक्षा में। अगला सवाल देखते हैं इसी ढंग का। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन में। इस पे भी हम वही ट्रिक अपनाएंगे जो भी हमने लगाई थी। तो हम चलिए पूर्णांकों को एक साथ करते हैं। 2 यहाँ से आया, 3 यहाँ से 5, 5 के बाद 2 यहाँ से आया 7, और 7 के बाद 5 यहाँ से 12 हो गया हमारे पास। पूर्णांक 12 हो गया। ओके, उसके बाद भिन्न भिन्न बची 1/3 यहाँ से, 1/4 यहाँ से, 2/3 यहाँ से, 2/3 यहाँ से। इन सबको एक साथ कर लेते हैं। 1/3 1/4 प्लस 2/3 प्लस 2/3 एक साथ कर लिया सबको। ठीक है, 12 को ऐसे ही रखा रहने देते हैं। अब ये देखिए 2/3 ये 2/3 ये कितना हो जाएगा? जब भिन्नों का जो हर है एक जैसा होता है तो क्या होता है, ऊपर वाले दोनों, या तो अगर प्लस का निशान जैसे लगा दोनों ऐड हो जाएंगे, तो इसके बदले में क्या मिल जाएगा? 2/3, और 2/3 के बदले 4/3 मिल जाएगा। ठीक है, इन दोनों के बदले। और यहाँ से क्या मिल रहा है हमें? 1/4 मिल रहा है, और यहाँ से सबसे पहले से क्या मिल रहा था? 1/3। तो कुछ इस ढंग से हम इसको देख सकते हैं कि अब हमारा ब्रैकेट इस फॉर्म में बदल चुका है। इससे पहले 12 हमारे साथ चल ही रहा है। इसको ब्रैकेट को आप चाहो तो बंद भी कर सकते हो। अब ये 1/3 है, 4/3 है, इन दोनों को मिलाकर क्या आ जाएगा? आप चाहो तो यहाँ रख के कर सकते हो, थोड़ा ये कन्फ्यूजिंग हो सकता है अदरवाइज।
4/3 और 1/3 को आप ऐसे भी रख के कर सकते हो और इसके बदले हमें मिलेगा 4 और 1 5/3। तो ओवरऑल इससे और इससे मिलाकर के हमें 5/3 मिल चुका है। इससे और इससे मिलाकर के हमें 5/3 मिल चुका और इसके साथ क्या था 1/4। तो 5/3 को 1/4 के साथ ऐड आप कर लो, कितना हो जाएगा ये 4 3 का एलसीएम आ जाएगा 12। 3 से भाग किया 4 पंजे 20 प्लस 5 से भाग किया 4 से भाग किया 3, तो यह है 23/12। सॉरी स्क्रीन पे नहीं आ रहा, ओके। और 23/12 को आप क्या लिख सकते हो, 23/12 को लिख सकते हो आप 1 सही 11/12। ठीक है, तो हमें इस ब्रैकेट से 1 सही 11/12 मिल गया। और उसके पहले हमारे पास क्या था, उससे पहले हमारे पास आ चुका था 12 और 1 सही 11/12 हमें मिला ब्रैकेट से। तो ओवरऑल 12 और 1 13 हो गया, ये 13 सही 11/12, ये हमारा आंसर आ गया। ये समझाने में यहाँ पे टाइम लग रहा है, अदरवाइज ये बहुत आसान हो, आधे से भी कम टाइम में सवाल हो सकता है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पे, 5 सही 1/3, 3 सही 1/2, 7 सही है और ये और साथ में इसमें एक माइनस का भी लगा हुआ है। तो थोड़ा चेंज आया है इस बार सवाल में, बने रहिए, देखिए कैसे हम इसको हैंडल करते हैं। 5 और 3 8, 8 7 15, 15 और 11 26, 26 - 4 कितना हो जाएगा 22। तो हमारे पास 22 बचा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं थोड़ा सवाल में। 1/3 ये है, 1/2 ये है। चलिए सबको एक साथ लिख 1/3, 1/2, 1/2 और ये 1/2। तो ये 1/2 इस वाले 1/2 से कट सकता है, हम काट देंगे। जब भी कभी ऐसी सिचुएशन आया आप काट दो फ़ौरन। अब हमारे पास क्या बचा, ये 1/3, ये 2/3, कितना हो गया 1/3 और 2/3, 3/3। 3/3 का मतलब 1, तो यहाँ ये ख़त्म हो गया और ये भी ख़त्म हो गया हमारे पास। ठीक है, अब हमारे पास क्या बचा, सिर्फ और सिर्फ 1/2 बचा। तो 1/2 को हम ऐसे लिख देते हैं। क्या रह गया हमारे पास, 22 और 1 23 और ये 1/2, तो 23 सही 1/2 हमारे पास रह गया। यही हमारा आंसर बनेगा, यही हमारा उत्तर है। देखिए कितनी आसानी से, इतना बड़ा सवाल और कितनी आसानी से हो गया। अगले सवाल पे चलते हैं। सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पे, थोड़ा सा देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन इतना बड़ा नहीं है। आप इस ट्रिक से करेंगे तो ये बहुत आसान सवाल हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। 1/2, 1/2 और ये 1/4, ये 1/2। तो माइनस वाला 1/2 प्लस वाले 1/2 से कट जाएगा। ठीक है, अब ये माइनस वाला 1/4 इस वाले 1/4 से भी कट जाएगा। अब हमारे पास क्या क्या बच जाता है, प्लस अब हम ऐड करना शुरू करते हैं जो पूर्णांक है उनको और माइनस कर देंगे जो माइनस वाले पूर्णांक है उनमें से। ठीक है, तो 5 3 8 प्लस 3 11, 11 और 2 13, 13 - 1 12, 12 सॉरी 13 - 1 12, 12 - 7 5, 5 बचा प्लस का धनात्मक 5। ठीक है जी, उसके बाद क्या बचता हमारे पास 1/2 ये बचा और 1/3 ये बचा, 1/2 और 1/3। अब इन दोनों को चाहो तो ब्रैकेट में बंद करके आप सॉल्व कर लो 1/2 और 1/3 को, कितना हो जाएगा 1/2 और 1/3। इससे हमें मिलेगा 3 + 2 5/6। ठीक है, आप चाहो तो अलग से एलसीएम लेकर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो 5/6 इस ब्रैकेट के बदले हमें मिला और 5 हमारे पास पहले से है। तो हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा 5 सही 5/6। कितना बड़ा लगता था देखने में लेकिन है कुछ भी नहीं सवाल में। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं फटाफट। ये रहा अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, देखने में यही बड़ा लग रहा है लेकिन यह भी बहुत आसान होगा और बहुत छोटा होगा, ऐसी आशा है हमें। तो चलिए करते हैं इसको। देखिए पूर्णांकों में पहले हम चलते हैं, पूर्णांकों को ऐड करते हैं, जो वहाँ माइनस होता है माइनस करते हैं। 7 5 12 3 15, 15 4 19, 19 - 4 15 और 15 - 5 10 बचा हमारे पास। ठीक है, उसके बाद प्लस लगा लेते हैं। अब देखते हैं कुछ इन भिन्नों में से भी कटता है। 1/2 हमारे पास प्लस में कहीं है, ये है प्लस में, तो माइनस वाला 1/2 कट जाएगा। 1/4 हमारा ये माइनस में है, 1/4 हमारा ये प्लस में है, तो ये भी आपस में कट जाएगा। अब भिन्नों में क्या बचा, 1/4 यहाँ से बचा, 2/3 यहाँ से बचा, तो इसको लिख देते हैं 1/4 प्लस 2/3। अब इस ब्रैकेट को आप सॉल्व कर लीजिए, चाहे तो यहीं रख के कर लीजिए या अलग रख के कर लीजिए। यहाँ अलग रख के कर लेते हैं। चलिए, कुछ नए बच्चे होंगे जिनको मैथ्स में दिक्कत होगी तो उनको ज़्यादा आसानी समझ में आएगा। इसको ऐड कर लेते हैं। 4 और 3 का एलसीएम कितना आ जाएगा, एलसीएम आएगा यहाँ 12, 4 से काटेंगे तो 4 तिया 12, तो 3 यहाँ बचा। उसके बाद 3 से काटा 4, 4 दूनी 8,
तो ये बचा 8 दिया 11/12। इस ब्रैकेट का मान कितना आ गया 11/12 लिख सकते हैं। उससे पहले प्लस है प्लस लिख दिया हमने, उससे पहले 10 है 10 लिख दिया। तो इन दोनों को ऐड करने के बाद क्या बन जाएगा हमारे पास 10 सही 11/12। यही हमारा उत्तर है। तो कितना बड़ा सवाल था लेकिन कितनी आसानी से फट से हमने इसको आंसर कर दिया। ऐसे और सवालों पर आप खुद भी प्रैक्टिस कर सकते हो क्योंकि इस तरह के सवाल बहुत देखे गए हैं रेलवे में और आपकी पुलिस भर्ती परीक्षा के पुराने प्रश्न पत्रों में। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, नई वीडियो में नई ट्रिक के साथ। थैंक यू वेरी मच।